हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, आज हमारे पास है वायरलेस डीजे साउंड स्पीकर। तो फ्रेंड्स, इसमें दिक्कत ये है ये कि सब कुछ ऑन है। ये देख ले फ्रेंड्स, ये हमारी डिस्प्ले भी ऑन है और लाइट भी ऑन है, लाइट भी जल रही है इधर डिस्प्ले पे भी, पर इसमें कोई साउंड नहीं है, कोई आवाज़ नहीं है। फ्रेंड्स, अगर आपके पास भी होगा तो अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम हो तो कैसे ठीक करना है, मैं आपको ये तरीका मैं आपको इसमें दिखाऊंगा और बताऊंगा और सिखाऊंगा भी। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। इसको हम खोलते हैं, इसमें देखते हैं दिक्कत क्या है, ये क्यों नहीं चल रहा है और इसमें क्यों आवाज़ नहीं आ रही। फ्रेंड्स, कार्ड में ही सब कुछ होता है, यहाँ पे तो सिर्फ बस स्पीकर लगा हुआ है और इसमें कुछ नहीं होता है। जो होता है सब कुछ यहीं पे होता है। इसमें एक कार्ड लगा हुआ है और एक बैटरी है जो हमारे इस कार्ड को ऑन करता है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको हम खोलते हैं, पहले देखते हैं इसमें क्या क्या दिक्कत है। फ्रेंड्स, इसको हम खोलते हैं, देखते हैं इसमें दिक्कत क्या है। ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें पेज लगे हुए होते हैं 4, 2 इधर लगे हैं और 4 ऊपर लगे हैं। तो फ्रेंड्स, मैं इसको खोल के आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स, इसको मैंने खोल दिया है सारे पेज और देखते हैं इसमें आवाज़ क्यों नहीं आ रही है। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम इसके कार्ड को खोलते हैं, देखते हैं। इसमें फ्रेंड्स कोई वायर वगैरह होता नहीं है और सिर्फ आईसी होती है, वही देखना होता है आईसी में कोई दिक्कत तो नहीं है, हीट हो रही है या कोई दिक्कत है। एक स्पीकर आईसी होती है फ्रेंड्स, और एक हमारा जो कार्ड को ऑन करता है मास्टर आईसी होती है। जो 2 ही आईसी होती है फ्रेंड्स इसमें। देखते हैं इस दोनों आईसी में से कोई ख़राब तो नहीं है या तो स्पीकर। फ्रेंड, स्पीकर भी ख़राब होता है तो क्या होता है कि एक ही स्पीकर है, स्पीकर भी ख़राब होता है तो बंद हो जाता है। तो सबसे पहले हम फ्रेंड्स कार्ड खोल के देखते हैं आईसी दोनों, उसके बाद हम स्पीकर खोल के देखेंगे स्पीकर में क्या दिक्कत है। देख लो फ्रेंड्स, कार्ड इस साइड लगा, ये हमारी मास्टर आईसी होती है फ्रेंड्स, और ये हमारी ऑडियो आईसी होती है जो आउटपुट होता है फ्रेंड्स। ये देख लें, इसमें फ्रेंड्स सुराख हो चुका है, ये फट चुकी है आईसी। ये देख लें, आपको मैं दिखाना चाहूँगा कि अच्छे से दिख जाए। ये देख लें, ये देख लें फ्रेंड्स, यहाँ पे इसमें हो गया है सुराख, इसलिए ये आईसी बंद हो चुकी है। तो फ्रेंड्स, इस आईसी को हम निकाल के दूसरी आईसी लगाते हैं, उसके बाद चेक करते हैं इसमें आवाज़ आती है कि नहीं। तो फ्रेंड्स, इसमें ये आईसी लगी है जो ख़राब हो चुकी है। मेरे पास एक कार्ड और पड़ा है, चूँकि ये 5 टांग की आईसी इसमें भी लगी है और 5 टांग की आईसी इसमें भी है। तो फ्रेंड्स, इसको हम निकाल के ये आईसी लगाते हैं इसमें। तो फ्रेंड्स, चलिए हम पहले इस आईसी को निकालते हैं। फ्रेंड्स, इस आईसी को निकालने के लिए सबसे पहले इस पे हमें पेस्ट लगाना है, आईसी पे आयरन से निकालना है तब। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने अच्छे से इस पे पेस्ट लगा दिया है। वायर रखते हैं, आपको निकाल के दिखाते हैं। ऐसे शोल्डर रख के फ्रेंड्स इसे निकालना है, बहुत आराम से निकालना है ताकि ये कोई और सामान ना निकल जाए, इसका ध्यान रखना है। ये देख ले फ्रेंड्स, मैंने इसको निकाल दिया है, निकाल के रखते हैं साइड। अब दूसरे की निकालते हैं। ये देख ले फ्रेंड्स, अब इसके हम निकालते हैं आईसी निकाल के और दिखाते हैं आपको लगा के। ये देख ले फ्रेंड्स, मैंने इसको भी निकाल दिया है। अब इसकी जगह ये लगाते हैं और इसको ऑन करके देखते हैं इसमें आवाज़ साउंड आता है कि नहीं। तो चलिए फ्रेंड, हम इसको लगाते हैं, लगा के आपको दिखाते हैं फिर। ये देख ले फ्रेंड्स, मैंने लगा दिया है अच्छे से आईसी को, आईसी लगा के सब कंप्लीट हो गया। फ्रेंड्स, इसको हम अब ऑन करते हैं। फ्रेंड्स, हमारी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। और फ्रेंड्स, इसको चलते हैं, हम ऑन करते हैं। इसमें डिस्प्ले कनेक्शन है, बैटरी कनेक्शन है, लगा के मैं आपको ऑन करके दिखाता हूँ। ये हमारा डिस्प्ले है, ये हमारी बैटरी है, और ऑन करके हम आपको दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसको हम डिस्प्ले को देखते हैं, ब्लूटूथ पे है
ये देख ले, ये ब्लूटूथ पे है और इसको हम बटन को ऑन करते हैं, दूसरा मोड लगाते हैं इसमें। देख ले, देखिए फ्रेंड्स, इसको हम FM Tender, देख ओ ये ब्लूटूथ मोड पे हो जा रहा है बार बार फ्रेंड्स। और इसमें बैटरी कम फ्रेंड्स, इसमें बैटरी कम है इसीलिए थोड़ा सा ये वो हो रहा है। अब इसकी ठीक ठाक ये हमारा ये FM है और इसमें USB लगा के दिखाते हैं फ्रेंड्स। इसमें इसको चार्ज पे लगा के हम थोड़ी देर छोड़ देते हैं, उसके बाद इसको देखते हैं फ्रेंड। इसको हम इसमें टाइट कर लेते हैं और उसके बाद चार्ज पे लगाते हैं इसको। ये ओके हो चुका है फ्रेंड्स। हमारी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को हमारे सब्सक्राइब करना। तो फ्रेंड्स इसको हम टेस्टिंग कराते हैं आपको। इसमें ये टाइट करके कार्ड को टाइट करते हैं फ्रेंड्स इसमें। चलिए फ्रेंड्स, इसको हम ऑन करके इसकी टेस्टिंग करते हैं, इसकी आवाज़ क्या है क्या नहीं है। ये देख फ्रेंड्स, हमारा वॉल्यूम भी काम कर रहा है। ये देख ले, ये हमारा फुल वॉल्यूम है। लो करें तो 11। और फ्रेंड्स ये ब्लूटूथ मोड पे है। अब इसको हम इफेक्ट लगाते हैं। ये देख लें, ये देख लें, ऑफ हो गया। ऑन करते हैं, ऑन हो गया। अब फ्रेंड्स में कुछ भी चलाओगे सब कुछ ओके चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। आवाज़ भी बढ़िया आ रही है, कोई दिक्कत नहीं है। तो फ्रेंड्स ये ओके, कोई दिक्कत नहीं है। फ्रेंड्स कैसी लगी हमारी वीडियो अच्छी लगे हो तो हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूं तो आप तक पहुंचे। तो फ्रेंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय फ्रेंड।